हेलो फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल योर लाइफ केयर में। योर लाइफ केयर के इस नए एपिसोड में दोस्तों आज हम आपको बताएंगे कि किस प्रकार आप घरेलू सामग्रियों का उपयोग करके अपनी बलगम वाली खांसी को बिल्कुल ही दूर कर सकते हैं व बलगम से राहत प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों, ये नुस्खा बताने से पहले मैं आपसे निवेदन करना चाहूँगा कि यदि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि हमारे आने वाले अच्छे अच्छे वीडियो आपको प्राप्त हो सके। तो आइए दोस्तों, आज हम जानते हैं कि किस प्रकार से हम अपनी बलगम वाली खांसी को दूर कर सकते हैं। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं कि बलगम और खांसी कभी कभी क्या होता है कि दोनों एक साथ होते हैं और कभी कभी अलग। कभी कभी केवल बलगम जमता है, खांसी नहीं आती है, और कभी कभी खांसी। तो ये दोनों के लिए है कि अगर आपको खांसी भी आ रही है और आपके सीने में कफ जमा है, बलगम जमा है, तो ये दोनों को दूर कर सकती है। तो आइए दोस्तों हम जानें कि इसमें किन किन सामग्रियों की आवश्यकता होगी और किन किन मात्रा में उनका हमको उपयोग करना है। तो आइए दोस्तों पहले हम देखते हैं। पहली सामग्री दोस्तों नींबू, ठीक है। दूसरी है अदरक, तीसरी है आपकी काली मिर्च, ब्लैक पेपर, और चौथी सामग्री है आपकी शहद, हनी। और जैसा कि दोस्तों आप अच्छी तरह जानते हैं कि ये सारी की सारी घरेलू सामग्री हैं जो कि हर घर में आसानी से उपलब्ध हो जाती हैं। तो आइए दोस्तों हम जानते हैं कि हमको इसका प्रयोग कैसे करना है। तो दोस्तों मैं आज आपको एक खुराक दवाई या इसकी बताऊंगा जिससे कि ये आपकी बलगम व खांसी को बिल्कुल दूर कर देगा। तो दोस्तों क्या करना है आपको कि ये अदरक आप देख रहे हैं, इस अदरक को आपको पीस लेना है अच्छी तरीके से। और पीस के चाहे पीस लीजिए या मिक्सर ग्राइंडर में पीस लीजिए, और पीसने के बाद एक सूती कपड़े से आप उसको निचोड़ लीजिए। ये देखिए हमने दोस्तों पहले से निचोड़ के रखा है, अर्थात इसका रस निकालना है। किसका? इसका। कितना निकालना है? 1 चम्मच। आप चम्मच का रेशियो देख सकते हैं, इससे 1 चम्मच। आप 2 चम्मच भी निकाल सकते हैं, क्योंकि आपको ये सुबह और शाम दोनों के 2 टाइम इसका उपयोग करना है। तो आप 2 चम्मच या 2 चम्मच या 4 चम्मच रख के प्रिजर्व कर सकते हैं फ्रीज में आप, ठीक है दोस्तों। और फिर दूसरी सामग्री नींबू है, हमने इसका भी जूस निकाल लिया है, ये देखिए। और आपका ब्लैक पेपर, काली मिर्च और शहद। तो हमें अब किस किस मात्रा में इसका उपयोग करना है ये हम जानते हैं। तो दोस्तों हमें क्या करना है कि 1 चम्मच, ये एक खुराक के लिए मैं आपको बता रहा हूं, 1 चम्मच अदरक का रस लेना है। और फिर आपको 1 चम्मच नींबू का रस लेना है, ठीक है दोस्तों। और अब क्या करना है, आपको काली मिर्च का उपयोग करना है। मैं सामान्यतः आपको यही सलाह दूंगा कि खड़ी काली मिर्च पीस के ही यूज करिए, क्योंकि ये शुद्ध होती है। और शुद्ध होने की पहचान ये है कि कभी कभी इसमें लोग पपीते के बीज मिला देते हैं, तो उसको भी आप चेक कर लीजिए। अगर आप पीसी भी यूज कर रहे हैं, शुद्ध मिल जाए तो कोई दिक्कत नहीं। कितनी लेनी है आपको? 7 से 8 लेनी है, बस, ज़्यादा नहीं। आपको 7 से 8 लेनी है। ये देखिए मैंने गिन के 8 या 9 ले ली है, ठीक है। 8 आपको इसमें लेनी है, ठीक है। और इसको आप अच्छी तरह से पीस दीजिए, 1-2 बढ़ा दीजिए, क्योंकि इसमें पीसेंगे तो इसमें कुछ चिपक भी जाएंगे, इसलिए हमने 1-2 इसमें बढ़ा दे रहे हैं। और इसको अच्छी तरीके से कूट लीजिए। ये हमने इसको कूट लिया। बिल्कुल महीन करने की, बिल्कुल पाउडर बनाने की जरूरत नहीं है। इतना ऐसा बनाए कि इसमें अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए। ये देखिए दोस्तों आपका, और इसको इसमें घोलिए। अब हमें क्या करना है कि 1 चम्मच इसमें शहद मिलाना है। और दोस्तों ये हमारा
एक खुराक आपकी दवाई तैयार हो गई है। और आपको क्या करना है, इसको सुबह शाम दोनों समय इसका उपयोग करना है। कैसे करना है कि सुबह आप जब उठें तो खाली पेट आप इसको उपयोग करिए, और इसको सेवन करने के बाद, इसको खाने के बाद आपको क्या करना है कि आधे घंटे तक कुछ नहीं खाना है, और शाम को खाना खाने से पहले इसका उपयोग करिए, और आधे घंटे तक कुछ खाना या पानी नहीं पिए। ठीक है। और आप देखेंगे तो 2 से 4 दिन के ही अंदर असर तो इसका तुरंत आपको लगने लगेगा कि आपको राहत, सब एक डोज लेने के बाद ही आपको पता लगेगा कि आपकी जो सीने की बलगम है उससे राहत आपको महसूस होगी, और खांसी में आपको राहत मिलेगी। लेकिन आप इसको लगातार उपयोग करिए, और आप ये देखेंगे कि आपकी जो खांसी है और जो बलगम है वो या तो जो बलगम है वो शौच से आपके निकल जाएगा, या आप खखारेंगे तो आसानी से वो आपके मुंह से बाहर आ जाएगा। तो इससे क्या होगा कि आपकी जो खांसी भी दूर होगी, और आपके सीने पे जो बलगम जमा होगा वो भी आसानी से दूर हो जाएगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। मैं आपसे, अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको ज़रूर लाइक करिए, और अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।